अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ये मैंने गुड़तम डाला है। ये चौना है और ये सूरजमुखी के बीज है। और ये इसका वो बाकी जो है चीना है, चीना और बाजरा मिक्स है। ये ठीक है, ये मेरे बर्ड्स हैं। कुछ अर्सा पहले मैंने लिए थे तो माशाल्लाह अब बहुत ज़्यादा हो चुके हैं और ये अभी भी जून जुलाई के महीने में भी ये ब्रीडिंग कर रहे हैं। इसमें कोई इशू नहीं है क्योंकि मैंने ओपन मॉल इसको रखा हुआ है। ये देखें ऊपर दरख्त है और ये ओपन मॉल है। माशाल्लाह बहुत हेल्दी हैं, फुल साइज़ में। आप देखिए इसमें रेड आइस भी है, दूसरा जो है स्प्लिट भी हैं और इसमें ही म्यूटेशन वगैरह निकलती रहती हैं। कोई इतना ज़्यादा काम नहीं, बस सुबह डाला और उसके बाद जो है अपने ऑफिस की तरफ चला गया और शाम को आकर देख लिया। कोई इतना हार्ड नहीं है कि वो ये देखें। मैंने इनको पराठा डालता हूँ, देसी घी का। ये पराठा खाते हैं बड़े शौक़ से। तो ये देखें। और यहाँ पे मैंने अल्बाइनो लगाने हैं, ये वाला। अब ये बना के इंशाल्लाह अल्बाइनो लगाने हैं। पहले मेरे थे अल्बाइनो 2000 अल्बाइनो था, मैंने सेल कर दिया क्योंकि बाहर चला गया, वापस आए तो फिर लगाने हैं। अब ये देखें माशाल्लाह इनका जो है बड़ा अच्छा सेटअप बनाया हुआ है मैंने।